नमस्कार। बच्चों में खांसी का समाधान कैसे करें, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपके सामने रखना चाहता हूँ। खांसी के दो मुख्य कारण होते हैं, एक तो इन्फेक्शन की वजह से खांसी, दूसरा एलर्जी कफ। जो इन्फेक्शन की खांसी है, इसके लिए डॉक्टर से सलाह लेकर प्रॉपर एंटीबायोटिक से ट्रीटमेंट करें। बाकी खांसी करते समय बच्चा मुंह पर हाथ रखे या रुमाल रखे, जिससे कि एक से दूसरे को इन्फेक्शन ना हो। मास्क का भी उपयोग कर सकते हैं। और अगर एलर्जी कफ है तो उसमें दो बातों का ध्यान रखना है, एक तो वातावरण का, एक खान पान का। वातावरण में सडन टेम्परेचर के फ्लक्चुएशन से बचाव रखना चाहिए, इसका ध्यान रखें। एसी का ओवर यूज़ ना करें, अंदर बाहर एसी से बार बार ना जाएं। स्कूल की वैन से आके एकदम ठंडा फ्रिज का पानी ना पिएं। दूसरा, डाइट में एलर्जिक डाइट जो खांसी को प्रमोट करती है उससे बचें। जैसे जो जंक फूड है, कोल्ड ड्रिंक है या प्रिजर्व्ड जूसेज हैं, उनमें प्रिजर्वेटिव्स, फ्लेवर्स, केमिकल्स होते हैं, उससे भी खांसी को बढ़ावा मिलता है, इसलिए इससे बचें। खांसी से बचने के लिए एक तो लाइफस्टाइल अच्छी हो, सुबह से ही मेहनत वाली लाइफस्टाइल हो, सुबह वॉक करें, फिजिकल एक्टिविटी अच्छी हो, उससे हमारा सिस्टम स्ट्रॉन्ग होता है। दूसरा, डाइट न्यूट्रिशियस, सादा घर का सिंपल भोजन लें, अच्छा हेल्दी टेस्टी भोजन लें, तो इससे खांसी से निजात मिल सकती है। बाकी जो छोटे बच्चे हैं वो सर्दियों में बिस्तर पे गीले ना पड़े रहें, ये ध्यान रखना पड़ेगा। सडन टेम्परेचर चेंज से बचें। ट्रैवलिंग में खासकर बड़ा ध्यान रखना पड़ता है कि सडन टेम्परेचर चेंज ना हो। बाकी बच्चे के कपड़े कॉटन के हों। सर्दियों में ज़्यादा सिंथेटिक कपड़े पहनाने से, ज़्यादा इनर पहनाने से पसीना ज़्यादा आता है, पसीने में खांसी ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके बजाय सूती और ऊनी कपड़े पहनाएं, उससे खांसी से बचाव हो सकता है। थैंक यू।